टॉप 5 गजब के रोचकता थे। नंबर 1, क्या आप लोग को पता है कि सैन फ्रांसिस्को ग्रेटर नाम के इस सांप को दुनिया के सबसे खूबसूरत सांपों में से एक माना जाता है। फैक्ट नंबर 2, क्या आप लोग को पता है कि टिटोनी नाम का एक ऐसा पक्षी होता है जिसे आप टच करोगे तो वो मर जाएगा। फैक्ट नंबर 3, क्या आप लोग को पता है कि जू जींस नाम की एक ऐसी जींस की कंपनी है जो कि अपने जींसों की डिजाइन शेर और चीतों के दांतों से फरवा कर करती है। फैक्ट नंबर 4, क्या आप लोग को पता है कि बहुत साल पहले चाइनीज लोग इंडिया देश को टियानजू नाम से पुकारते थे जिसका हिंदी अर्थ स्वर्ग होता है। और फैक्ट नंबर 5, क्या आप लोग को पता है कि बहुत ज्यादा गुस्सा करने वाले लोगों को बहुत ज्यादा प्यार और अपनेपन की जरूरत होती है।